चांचकला शरणितानंदखरा शरणम ममास्तु। बोलो दाऊजी महाराज की जय। बोलो दाऊजी की जय। बोलो वंदे जी की जय। आमुदार गुरु गोविंद अंगेर के पास जिस स्थाने उपस्थित हुए थी यही होलो गोपोल महान बने अंतर्गत दाऊजी श्री बलदेव प्रभु। तो बच्चों आप दाऊजी से बलदेव वृंदावने गोविंद देव गोवर्धने हरिदेव और मथुरा केशव देव এই চার দেব চার বিষ্ণু ইত্যাদি করে তিনি প্রকাশ করে। আমরা যে স্থানে এসেছি এই হল বলদেব। বলদেব প্রভু তিনি হলেন মূল সংকর্ষণ। মূল সংকর্ষণ থেকে হল মহা সংকর্ষণ, তারপরে হল কি পুরুষাবতার, আবার গুণাবতার, যুগাবতার, লীলাবতার ইত্যাদি রূপে প্রকাশিত হয়েছে। এক রূপে তিনি শেষ ভগবান অনন্ত দেব রূপে তিনি পৃথিবীকে ধারণ করছে। মূল রূপে তো এখন বলে প্রভু তিনি মূল রূপে প্রজেতে কৃষ্ণের অভিন্ন স্বরূপ, একই স্বরূপ দোহে ভিন্ন মাত্র গায়, গায় মানে শরীর, শরীরের দ্বারা ভিন্ন ভিন্ন রূপে এক শ্যাম রূপ আর দ্বিতীয় হল গরুপ। আরে কোথায় হারিয়ে গিয়েছিলে? আবার সেই বলদেব প্রভু তিনি
ভালো যাবে। তো এখন ওইখানে কিন্তু অলমুসল ধারণ করেন না। যখন তিনি মথুরায় আসলেন, মথুরায় এসে হলমুসল ধারণ করলেন, কৃষ্ণ শঙ্খ চক্র গদা পদ্ম আর ধনুর্ধান নিলেন, জরাসন্ধের সৈনিকগণকে বিনাশ করলেন, পৃথিবীর ভার হরণ করলেন। তো এই জন্য ব্রজবিলাসী কৃষ্ণ এবং বলরাম উভয়ে তারা মূল স্বরূপী, সেই মূল স্বরূপ থেকেই হলো মূল সংকর্ষণ। বলদেব প্রভু তিনি কি করলেন, সমস্ত যদুবংশীগণকে আকর্ষণ করে মথুরায় বসবাস করাইলেন, তাদেরকে নিয়ে থাকলেন। সেই জন্য বলদেব প্রভু হলেন মূল সংকর্ষণ। গর্গাচার্য বললেন কি সবাইকে আনন্দ দিবে, এই জন্য তার নাম হলো রাম, আর সমস্ত বল শক্তির অধিষ্ঠাত্রী দেবতা, এই জন্য তিনি বলেন বলরাম। তো এখন বলদেব প্রভু তিনি মথুরায় গিয়ে মূল সংকর্ষণ, আবার দ্বারকায় তিনি সেই মূল সংকর্ষণ থেকেই তাহার সমস্ত প্রকাশ হল। এখন কৃষ্ণ বলরাম থেকে কেশব নারায়ণ গোবিন্দ দামোদর মুকুন্দ মাধব ত্রিবিক্রম পদ্মনাভ ইত্যাদি করে সমস্ত বিষ্ণু তত্ত্বগণ তারা প্রকাশিত হয় প্রত্যেকেই চতুর্ভুজ রূপে। আবার তিনি বলদেব প্রভু বৈকুণ্ঠে গিয়ে তিনি মহাসংকর্ষণ করলেন, মূল সংকর্ষণ থেকে মহাসংকর্ষণ। সেই মহাসংকর্ষণের প্রকাশ হল কে, পুরুষাবতার কারণাব্দি সাই বিষ্ণু, যিনি প্রকৃতির প্রতি দৃষ্টিপাত করলেন, বিশ্বের সৃষ্টি রচনা করলেন। গর্ভদোষ সাই বিষ্ণু, যাহার নাভির থেকে কমল বেরোল, সেই কমলের থেকে ব্রহ্মা প্রকট হলেন। আবার ক্ষীরোদ সাই বিষ্ণু, যিনি সমস্ত জীবের অন্তরে যাবে, এই তিন বিষ্ণু রূপে বিশ্ব জগতের সংরচনা এবং পালন স্থিতি সংহার ইত্যাদি কার্য করে থাকে। অতএব সেই যে পুরুষাবতার আর এক অংশ হল শেষ অবতার, যিনি শেষ ষষ্ঠ শিক্ষা ষষ্ঠ ফণাযুক্ত মস্তকে তিনি সর্ষের মতো এই ব্রহ্মাণ্ডকে ধারণ করছে। এই জন্য সমস্ত বিশ্বের আধার, সমস্ত জগতের আধার তিনি হলেন কে, বলদেব প্রভু, সন্ধি শক্তির মূল বিগ্রহ। সেই বলদেব প্রভু তিনি ব্রজেতে নানাবিধ খেলাধুলার মধ্য দিয়ে কৃষ্ণের আনন্দ বর্ধন করেন, কৃষ্ণের সঙ্গে সর্বক্ষণ থাকেন। যেমন একদিকে বলদেব প্রভু ছায়ার মতো অবস্থান করেন, অপরদিকে রাধারানী যেমন কৃষ্ণের সঙ্গিনী ছায়া, ছায়া সঙ্গী হয়ে সর্বক্ষণ অবস্থান করেন, তদ্রূপ বলরাম তিনি বড় ভাই, তাহার পর্দার আড়ালে কৃষ্ণের যাবতীয় লীলা বিলাস। অতএব সেই যে বলরাম অভিন্ন কৃষ্ণের অভিন্ন স্বরূপ বলদেব প্রভুর নিকটে আমরা এসেছি। সেই বলদেব প্রভুর কথা আপনারা শুনেছেন, ব্রজেতে যত অসুর যেমন ধনুকাসুর কলম্বাসুর এই সমস্ত অসুর গণকে মারলেন, বললেন অজ্ঞানতার প্রতি সেই অজ্ঞানতাকে দূর করেন, তিনি হচ্ছে অখণ্ড গুরুতত্ত্বের মূল বিগ্রহ বলরাম প্রভু, তাহার থেকে এই সমস্ত গুরুবর্গ এসেছেন। আবার বেদের মধ্যে বললেন কি, নাম আত্মা বলহীন লভ্য, বলহীন ব্যক্তি দুর্বল চিত্ত ব্যক্তি তারা ভগবানে ভজন করতে পারে না, সেবা করতে পারে না। এই জন্য বলরাম প্রভু তিনি কি করেন, তিনি যে সকলকে শক্তি সঞ্চার করেন,
সেই বল তীর বল না পেলে যে আমরা ভজন সাধন বা সেবা পূজা কিছুই করতে পারি না। তাহারি কৃপায় সব কিছুর স্মৃতি হয় আর তিনি সকলকে প্রেরণা দেন, সকলের মধ্যে চেতনা জাগিয়ে তোলেন, সেই চিত বলের দ্বারাই যে আমরা গোবিন্দের সেবা করতে পারব। নিজের থেকে আমরা ভৌতিক বল প্রাকৃত বল নিয়ে চিন্তা ভাবনা নিয়ে যে তাহার কাছে পৌঁছাইতে পারি না, সেই জন্য বলরাম প্রভুর কৃপা চাই। অখণ্ড গুরুতত্ত্বের মূল বিগ্রহ বলরাম প্রভুর কৃপা না হলে যে আমরা কৃষ্ণকে পেতে পারি না। এখন আমাদের বৈষ্ণবরা মহারাজগণ তারা বলবেন, এই জন্য এইখানেই রাখি। বলা বলতে প্রভু কি ওম জ্ঞান বিরামস্য জ্ঞানাঞ্জন শলাকয়া চক্ষুরুন্মীলিতম যেন তস্মৈ শ্রী গুরবে নমঃ। গুরবে গৌরচন্দ্রায় রাধিকায় স্তদালয়ে কৃষ্ণায় কৃষ্ণভক্তায় তদ্ভক্তায় নমো নমঃ। সংকর্ষণ কারণত সাই গর্ভোদসাই চ ভয়প্রিসাই সকলা সিদ্ধানন্দাক্ষরামম শরণম প্রপদ্যে। শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য প্রভু নিত্যানন্দ শ্রী অদ্বৈত গদাধর শ্রীবাদি গৌরভক্তবৃন্দ বল হরে কৃষ্ণ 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 হরে হরে, হরে রাম হরে রাম রাম রাম। একবার জোর করে বল হরে কৃষ্ণ হরে কৃষ্ণ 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 হরে হরে, হরে রাম রাম। হম লোক গুরু বৈষ্ণব কে অনুগত নেই ত্রিধাম ব্রজমন্ডল পরিক্রমা করতে করতে আমি যাহা পর উপস্থিত হুয়ে হ্যাঁ শ্রী দাউজি কি শ্রী বলদেব প্রভু কা ইয়ে মন্দির। গত হামারি পরিক্রমা সবসে পহলে ইহাঁ পর কিউ আয়ে, পরিক্রমা সবসে পহলে ইসলিয়ে জব গুরুদেব ইহাঁ পর আয়ে থে ও বতা রহে থে কি জব তক শ্রী বলদেব প্রভু কা কৃপা নহীঁ হোগা না তব তক কৃষ্ণ কা কৃপা হোনে ওয়ালে নহীঁ। ইসলিয়ে শ্রী নরোত্তম দাস ঠাকুর কহতে হ্যাঁ বলে সংসারে অপার হইয়া ভক্তি রাগরে যে ডুবি ভেসে ভজো তব নিতাই চন্দে রে। এখানে ইসলিয়ে কহতে হ্যাঁ সংসার পার হইয়া ভক্তি রাগরে, সংসার সে পার হোকর কে ভক্তি কি সাগর মে আগর কোই গোতা লগানা চাহতে হ্যাঁ তো উসকো ক্যা করনি চাহিয়ে তবে ভজো নিতাই চাহতে রে। জব তক শ্রী বলদেব প্রভু নিত্যানন্দ প্রভু কা কৃপা নেই হো কে ভাইয়া ভক্তি সাগর মে কোই ডুব নেই সকতে। ইসলিয়ে উসমে কহতে হ্যাঁ হে না নিতাই বিনয় ভাই রাধা কৃষ্ণ পাইতে নাই। জব তক শ্রী নিত্যানন্দ প্রভু কা কৃপা নেই হোগা তব তক কৃষ্ণ কি কৃপা নেই হোয়েগি। ইসলিয়ে বলে নিতাই করুণা হবে ব্রজে রাধা কৃষ্ণ পাবে। জব নিত্যানন্দ প্রভু বলদেব প্রভু কা কৃপা হোয়েগি তবহি ব্রজ মে রাধা কৃষ্ণ কা সেবা মে জীব কা তবহি অধিকার হোগা। ইসলিয়ে শ্রী কৃষ্ণদাস কবিরাজ গোস্বামী কহতে হ্যাঁ শ্রী নিত্যানন্দ প্রভু বলদেব প্রভু কিতনে দয়ালু হ্যাঁ, উনকি দয়ালুতা কো শ্রী কৃষ্ণদাস কবিরাজ গোস্বামী কহ রহে হ্যাঁ। ও কহতে পুরী শ্রীর কীট হইতে মুইষ্ট লগিষ্ট জগাই মাধাই হইতে মুইষ্ট পাপিষ্ট মোর নাম লয় যাই তার পাপ হয় মোর নাম শুনে যাই তার পুণ্য হয় এমন নির্ভিন্ন মরে কেবা কৃপা করে এক নিত্যানন্দ বিনা জগত মাঝারে। ও কে রে জগাই মাধাই সে জ্যাদা মে পাপিষ্ট হুম কে পুরী সে মতো বিষ্টা কি তাকে কীড়ে সে ভি মে গয়া দিতা হুম আর আগর মেরে নাম কই লে না উসকো পাপ হোতা হ্যাঁ আগর মেরে নাম কই সুন লে উসকো সারে পুণ্য খতম হো জাতা হ্যাঁ। আগর ইতনে বড়ে অপরাধী
इतने बड़े दुष्टों के ऊपर में अगर कोई कृपा करने वाले है ना, कौन है? बोले श्री नित्यानंद प्रभु, श्री बलदेव प्रभु, बोले श्री दाऊ भैया की। इसलिए वो इतने दयालु नित्यानंद प्रभु, इतने दयालु, इसलिए माधाई ने नित्यानंद प्रभु का सर फोड़ दिया। इतने में महाप्रभु सुनते ही उन्होंने चक्र चक्र बोल करके उन्होंने चक्र को बुलाया। इतने में श्री सुदर्शन चक्र उनको मारने के लिए सुदर्शन चक्र वहां पर आ गया, लेकिन नित्यानंद प्रभु इतने दयालु, इतने दयालु नित्यानंद प्रभु, बोले प्रभु आपने प्रतिज्ञा किया ना, आप तो प्रतिज्ञा किए हो। बोले क्या प्रतिज्ञा किया? बोले कलयुग में एपे अस्त्र ना धरी वो प्राणी कार्य ना मारी वो, अपने प्रतिज्ञा किया है इसी अवतार में। जल जल करो अच्छा प्यारे दोस्त, इसलिए अपने प्रतिज्ञा बैठ जाओ, बाद में चल बैठ जाओ, इसलिए इतने दयालु नित्यानंद प्रभु, इतने कृपालु नित्यानंद प्रभु वो कहती हैं। इसलिए श्री नरोत्तम दास ठाकुर कहते हैं, दयालुनी ताई चैतन्य बोले नाचे रे अमर मन, दयालुनी ताई चैतन्य बोले नाचे रे अमर मन, नाचे रे अमर मन, नाचे रे अमर मन, ए मन दयाल तो नाहीये मारते प्रेम दे अपराध दूरे जावे पावे प्रेम धन, दयाल की ताई चैतन्य बोले नाचे अमर मन। इसलिए श्री श्री नरोत्तम दास ठाकुर कहते हैं, लोचन दास ठाकुर, मेरे जो मन है नित्यानंद और महाप्रभु का नाम को लेकर नाच उठे, नाच उठे। बोले क्यों? बोले कभी ऐसे दयालु देखे हो? कृष्ण अवतार में अगर थोड़ी सी कोई इधर उधर हुआ भगवान ने चक्र उठा लिया, राम अवतार में रावण कुछ इधर उधर किया तो उन्होंने धनुष उठाया, पूरा लंका समेत समाप्त कर दिए। लेकिन महा नित्यानंद प्रभु महाप्रभु इतने दयालु, मार खा करके भी प्रेम दिए। इसलिए कहते हैं मेरे छी कल सिर ताना ताई बोली की प्रेम दीवना। मतलब कितने दयालु है, कितने दयालु श्री नित्यानंद प्रभु, अद्भुत दयालु श्री नित्यानंद प्रभु है। इसलिए कहते हैं जो बलदेव प्रभु, कहते बलदेव इसका नाम ही बलदेव है। बलदेव नाम मतलब क्या है? बोले जो भक्ति का जो बल देने वाले कौन है? बोले श्री बलदेव प्रभु है। जब तक इनकी कृपा नहीं होना तब तक कृष्ण कृपा प्राप्त नहीं हो सकता है। इसलिए कहते बलदेव प्रभु अभिन्न रूप में क्यों प्रकटित हुए? इसलिए कृष्णा और बलदेव प्रभु कोई अलग नहीं हो, एक ही वस्तु है। इसलिए वो एक ही वस्तु है, पर ये दूसरे रूप में क्यों प्रकटित हुए, कारण क्या है? इसलिए बृहदारण्य उपनिषद से कहता है सैव नैव रमे नैव रमते सद्वितीय वैचर। इतने में जब उन्होंने देखा एक स्वरूप में मैं लीला कर नहीं सकता हूँ, उनके पाम अंग से राधा रानी प्रकट हुई और उनकी डाण अंग से श्री बलदेव प्रभु प्रकटित हुए। इतने अभिन्न केवल काले और सफेद, इतना ही और कुछ नहीं, और कुछ नहीं। इसलिए श्री वृंदावन दास ठाकुर जब चैतन्य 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 भागवत को आरंभ करते हैं, कहते इनका गुरुदेव कौन है? बोले श्री नित्यानंद प्रभु बलदेव। जब श्री नित्यानंद प्रभु को स्तुति करते हैं, कहते अजानुलंबित भुजौ कनका बदातो संकीर्तन कपितरौ कमलायताक्षो विश्वंभरौ द्विजभरौ युगधर्म पालौ वंदे जगत प्रिय करौ करुणावतार। कहते मेरे जो गुरुदेव है, कहते कृष्ण से कोई अभिन्न नहीं, इसलिए उन्होंने दो वचन यहाँ पर प्रयोग करते हैं। भाई आजानु लंबित भुजौ, जैसे महाप्रभु का भुजा भुजाए मेरे गुरुदेव का भी भुजा ऐसे। कहने का बताते हो जैसे बढ़ते श्री महाप्रभु जैसे गौरव सुंदर है, गौरव गुरुदेव भी ऐसे है। कमल आयताक्षो, जैसे महाप्रभु का कमल जैसे आग है, मेरे गुरुदेव का भी ऐसे आग है। करुणावतारो, जैसे उन्होंने कृपा करके आए, मेरे गुरुदेव भी कृपा करके आए। इसलिए करुणावतारो और युग धर्म पालो, जैसे श्री महाप्रभु युग धर्म प्रचार करने के लिए आए, उसी तरह नित्यानंद प्रभु भी बलदेव प्रभु भी ये युग धर्म को प्रचार करने के लिए आए। इसलिए महाप्रभु जब भेजते हैं हरिदास और नित्यानंद प्रभु, दोनों को उन्होंने भेजे, सुना सुना नित्यानंद, सुना हरिदास,
अमर आज्ञा सर्वत्र कर प्रकाश प्रति घरे घरे किया मागे विद्या बोल कृष्ण भज कृष्ण कर कृष्ण विद्या। इसलिए उन्होंने नित्यानंद प्रभु और श्री हरिदास ठाकुर जी को ही द्वार द्वार में भेजते हैं, बोले जा जाकर घर में भिक्षा मांगो, बोले किस चीज की भिक्षा है, बोले हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। इसी विषय पर श्री प्रभुपाद जी बहुत सुंदर उन्होंने टीका लिखे। महाप्रभु का तो बहुत सारे भक्त थे लेकिन नित्यानंद प्रभु और हरिदास ठाकुर को क्यों भेजे, कारण क्या, बड़े रहस्य की बात उन्होंने बताया है। इसलिए श्री बलदेव प्रभु जब उन्होंने कृष्ण अभिन्न रूप में श्री बलदेव रूप में प्रकटित हुए हैं, लेकिन प्रकटित होकर के उन्होंने देखा भैया एक स्वरूप में कितना हम सेवा करेंगे। अभी तीर्थ महाराज बता रहे थे ना, इसलिए शंकर सन काम तो साई गर्भोद साई चयी साई से सकला नित्यानंद राम शरणम प्रपद्ये। इसलिए उन्होंने अनंत रूप में अभिन्न रूप में श्री बलदेव प्रभु उनसे शंकर सर फिर उनसे कारण तो गसाई। इसलिए इनके हाथ में जब ये ब्रज में रहते हैं, जैसे कृष्ण ने कहते ना वृंदावनम परित्यज्य पाद एकम न गच्छामि, कृष्ण जैसे वृंदावन छोड़ करके एक कदम भी बाहर नहीं जाते हैं, उसी तरह जो रोहिणी नंदन श्री बलदेव प्रभु वो भी वृंदावन छोड़ कर कहीं नहीं जाते, वो नित्य वृंदावन श्रृंगा जैसे बंसी इनके अस्त्र है, जब वो द्वारका में आते फिर हाल मुसल धारण करते हैं, बोले हाल से क्या करते हैं, बोले हाल से खेती करते हैं, बोले किस चीज की खेती करते हैं, है श्री भक्ति विनोद ठाकुर कहते हैं एक गोलोक वृंदावन उनका एक खेती है, बोले वहां पर क्या खेती है, बोले कृष्ण का जितने परिकर है सबके सब श्री बलदेव प्रभु से वहां पर खेती सबके सब प्रकटित होते हैं। दूसरे रूप में जब शंकर सन महाशंकर सन रूप में रहते हैं उनके जितने मथुरा द्वारका में जितने परिकर उनसे ही प्रकट होता है। जब कारण तो साई रूप में होते हैं जो बद्ध और जो मुक्त जो दो तरह का जो जीव है कभी कहां से प्रकट हुए, कभी श्री कारण तो साई से ही ये सबके सब प्रकट होते हैं, और जितने सारे अवतार है कभी श्री कारण तो साई से सारे अवतार प्रकट होते हैं, शेष रूप में अनंत सत्या रूप में, और उन्होंने कभी क्रियाप्ति साई रूप में सभी जीव को हृदय में ये क्रियाप्ति साई रूप में सब जीव का हृदय में निवास करते हैं। इसलिए कहते उन्होंने कृष्ण श्री राम लीला में ऐसे कुछ काम करना पड़ा श्री बलदेव प्रभु को, ऐसे कुछ काम करना पड़ा जिसमें बलदेव प्रभु थोड़ी सी असंतुष्ट हो गए, बोले क्या काम करना पड़ा उनको, दो विशेष करके जो सेवक धर्म से विरुद्ध करना पड़ा, क्योंकि ये सेवक है, सेवक रूप में अभिन्न रूप होते हुए भी कृष्ण से ये अभिन्न होते हुए भी वो करते ही क्या, बोले पंच रसों से और दस शरीर से अस्त्र उनका व्यंजन उनकी पादुका की जूता उनके सिंहासन हर रूप में उनके वस्त्र जनेऊ अलंकार दस शरीर से कृष्ण सेवा करते हैं, दस शरीर से वो कृष्ण सेवा करते हैं, ये सेवक है। लेकिन सेवक होते हुए भी लेकिन कुछ ऐसे सेवक धर्म का विरोध करना काम करना पड़ा, बोले कौन सा काम, जब सीता जी को ला रहे थे कहां से लंका से लक्ष्मण को, बोले तुम अग्नि सजाओ, लक्ष्मण तो खुशी हो गए, उस समय लक्ष्मण इतने बिगड़े गए राम के ऊपर बिगड़ गए, कहते वो मेरी माँ है आपका मैं विरोध कर सकता हूँ, हाँ ये मेरी माँ है, मेरी माँ को कह रहे हैं मैं बेटा होकर अग्नि पर क्या करूंगा, फिर भगवान राम समझाया वो असली सीता नहीं वो नकली सीता है, असली सीता को लेना। दूसरी है जब धोबी बोलने पर है वो धोबी बोलने पर उनकी पत्नी को फिर सीता को त्याग देना पड़ा, ये लक्ष्मण को देकर उन्हें त्याग देना पड़ा, इसलिए लक्ष्मण इतने दुखी हुए, बोले और मैं छोटे भैया बनकर के नहीं आऊंगा, आऊंगा तो मैं बड़ा भैया बनकर के आऊंगा। इसलिए उन्होंने कृष्ण लीला में उन्होंने क्या किया, श्री दाऊ रूप में श्री बलदेव प्रभु रूप में आए, इसलिए इसको कहते दाऊ दयाल, दाऊ दयाल, क्योंकि बलदेव प्रभु अत्यंत अत्यंत करुणा अत्यंत कृपा युक्त है, क्योंकि जब तक ये किसी जीव को ऊपर में कृपा नहीं करते ना तब तक कृष्ण कृपा नहीं होता है। इसलिए श्री रघुनाथ दास गोस्वामी जिस समय बारंबार श्री महाप्रभु के पास में आ रहे थे लेकिन उनको पिताजी उनको जोर जबरदस्ती पकड़ करके ले जा रहे थे, जब उन्होंने पानी हाथ से मिले पानी हाथ घाटी से नित्यानंद प्रभु क्या बोले, तुम चोर हो, तो चोर हो, ये संपत्ति मेरी है महाप्रभु, मेरे संपत्ति बिना मल्ल को बोले हुए तो मेरी संपत्ति को हरण करना चाहते थे, मैं दंड दूंगा,
बोले क्या दंड, बोले चिड़ा दही भक्तों को सेवा करो। चिड़ा दही भक्ति जगत में दंड भी बड़ी बढ़िया चीज है, दंड मतलब बढ़िया उत्सव करो चकाचक भजन पाओ। इसलिए जब उन्होंने सब वैष्णव की कृपा हुई ना, लास्ट में श्री रघुनाथ दास गोस्वामी गए तो वो संपूर्ण रूप में गए, फिर तो उनको नहीं ला पाए। बोले क्यों? श्री नित्यानंद प्रभु कृपा इनके ऊपर में, नित्यानंद प्रभु कृपा हो गई, इसलिए उन्होंने बलदेव प्रभु रूप में आए। और बड़े भैया बने तो क्या करना पड़ेगा, छोटे भैया को आदेश करना पड़ेगा, आदेश करना पड़ेगा। अब फिर जब महाप्रभु रूप में आए, फिर बड़े भैया नित्यानंद प्रभु बन करके आए और उन्होंने सेवा किया। इसलिए कोई कोई प्रश्न करते हैं, कहते भैया उन्होंने बड़े भाई बन करके आए क्या कृष्ण को शासन करने के लिए, कृष्ण से बड़े बनकर कृष्ण उनका आदेश पालन करे। देखो बोले सेवक, कहते चार तरह का सेवक है। कितने तरह का सेवक है? चार तरह का है। गुरुदेव कहते थे पहला नंबर सेवक उत्तम, सेकंड नंबर मध्यम, थर्ड नंबर कहते हैं कनिष्ठ, और फोर्थ नंबर अधम। इसलिए कहते ये श्रेष्ठ सेवक कौन है? बोले श्रेष्ठ सेवक उससे कहते हैं आदेश देने पर भी आदेश को उल्लंघन करते हुए जैसे सेवा करे। जैसे पति पत्नी ठंड की मौसमी है, पति बाहर जा रहे हैं, इतने में पत्नी ने कहा देखो बाहर जा रहे हो एक साल साथ में ले जाओ। बोले नहीं अभी जाऊंगा अभी आ जाऊंगा। बोले नहीं थोड़ा खाना भी ले जाओ, भूख लग जाए तो खाना कहाँ से खाओगे। पति मना कर रहे हैं भाई अरे पास में जाऊंगा जल्दी जल्दी वापस आ जाऊंगा, जल्दी जल्दी मैं वापस आ जाऊंगा चिंता मत करो। लेकिन पत्नी उसकी आदेश को उल्लंघन करते हुए टिफिन में बड़े सुंदर भोजन दे देती है और ये साल को बड़े सुंदर पैकिंग करके दे देते हैं। अभी बताओ पति खुश होगा ना दुखी होगा? बताओ खुश होगा ना दुखी होगा? खुश होगा। क्यों? महाराज कहते हैं चिल्लो का पति। इसलिए कभी कभी क्या होगा हमारे जो भक्ति वेदांत नारायण गोसाई महाराज थे ना, हम लोग जानते कि नारायण गोसाई महाराज, हमारे माधव महाराज भी ऐसे करते थे। जैसे गुरुदेव कभी कभी मना करते थे नहीं अरे क्या जरूरत, लेकिन महाराज कभी कभी मान कर लेते थे क्योंकि सेवा करने के लिए ना। कभी कभी मैंने देखा दोनों अंदर महाराज माधव महाराज लड़ाई हो जाता कि माधव महाराज कहते नहीं अब तो शरीर के लिए हानिकारक है ये चीज को मत खाया करो, लेकिन गुरुदेव कहते मैं खाऊंगा। जैसे गुरुदेव थे बिहार के, उनको दाल पूरी और जो कटहल का जो सब्जी उनको बड़ा प्यारा लगता था। अभी कोई आ कर नहीं है कि माता जी आ करके ले जाते थे, लेकिन महाराज बिहार के ना बड़े अच्छा लगता था, लेकिन डॉक्टर ने मना किया। इसलिए माधव महाराज कहते नहीं इसको खाना नहीं। इसलिए इनके डर से कभी महाराज माधव महाराज किसी काम से भेज दे, तुम जल्दी काम करना जल्दी ये काम करके आ जाओ। माधव महाराज थोड़ी बहुत बताते हैं, जब चले जाते ना फटाफट खा लेते। इसलिए इनको कहते हैं उत्तम सेवक है। क्यों? यदि ये विरोध करके उनकी अच्छे के लिए विरोध करके वो सेवा करते हैं, इसलिए इनको कहते हैं उत्तम है। यदि ये मध्यम सेवक कौन है? कहते मध्यम सेवक हुए हैं गुरु जी की भावना समझ करके, गुरु जी के आदेश होने से पहले जो सेवा कर देते हैं कहते वो मध्यम सेवक है। बोले कनिष्ठ सेवक कौन है? बोले हुए हैं गुरुदेव आदेश देने पर उसको नतमस्तक होकर के गुरु जी का जो आदेश को पालना करते हैं कहते ये कनिष्ठ सेवक है। बोले भैया अधम सेवक कौन है? कहते गुरु जी आदेश देने पर भी है कहते एक भ्रमर है, भ्रमर से गुरु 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 करता है ना। गुरुदेव ने कहा बेटा ये काम करके आओ। बोले गुरुदेव अगर वहां जाओ वो मिले नहीं तो फिर क्या होगा? अगर और कोई है नहीं मेरे कोई आदेश सुनना पड़ेगा मेरे कोई है। इसलिए कहते ये सेवक कौन है? कहते देखो एक समय एक गुरु जी ने एक शिष्य को उस समय एक एक रसगुल्ला का कीमत था 1 रुपया। एक समय गुरु जी ने बोले देखो बेटा जाओ बढ़िया रसगुल्ला देख करके रसगुल्ला का नाम मैंने सुना 1-1 रुपया बड़ा बड़ा रसगुल्ला 4 रुपया दिया। अभी शिष्य गया जा करके बोले गुरु जी बोले देख करके लाना बढ़िया होनी चाहिए, खाए बगैर पता कहीं चलेगा बढ़िया की बढ़िया थी। उन्होंने 1 रुपया देकर पहले खा लिया। बोले वाह रसगुल्ला बहुत बढ़िया। अभी 3 रुपया में उन्होंने 3 रसगुल्ला खरीद किया। अभी गुरु जी सोच रहे हैं, अभी वो चला सोच रहे हैं गुरु जी तो मेरे शत्रु नहीं मित्र है, गुरु जी को बेजोड़ा कैसे दूं, 3 तो अमंगल है, इसलिए 1 खा लिया। और नहीं और उसको अब बच गया 2। बोले मैं जो कुछ चीज लेता हूँ ना गुरु जी जब तक मेरे को नहीं देते तब तक गुरु जी खाते हैं, गुरु जी तो जरूर मेरे को देते हैं, गुरु जी को कष्ट क्यों करना पड़ेगा, पहले से खा लो अपनी आदत ले लो। इसलिए उन्होंने और 1 ले लिया। अभी बच गया 1। जब 1 रसगुल्ला लेकर गया गुरु जी ने कहा बेटा
फिर वो 4 रुपया दिया था रसगुल्ला एक कैसे, बोले गुरु जी आपने बताया ना देख करके लाना, अभी खाए बगैर पता कहीं चलेगा बढ़िया की बढ़िया नहीं, इसलिए एक खा लिया। बोले 3 फेर कहा लिया, बोले गुरु जी आप तो मेरे मित्र है ना, आप थोड़ी शत्रु हो इसलिए आपको बजूड़ा कैसे दू, इसलिए खा। बोले फिर दो कहा गया, बोले गुरु जी जो कुछ चीज में लाता हूँ ना आप तो हर समय मेरे को देते हो, इसलिए मैंने देखा आपको क्यों कष्ट करना पड़ेगा, फिर मैं खा लिया। गुरु जी ने कहा तुमने कैसे कहा, बोले कैसे कहा उठाया बस बोले गुरुदेव हमने कैसे खाया है, कहती है कौन सा सेवक है, इसलिए कहती है अधम सेवक है, इसलिए श्री बलदेव प्रभु कहते श्री बलदेव प्रभु ये आदि गुरु है, इसलिए सर्वप्रथम उन्होंने ये धेनु का स्वरूप, बलदेव प्रभु ने ये धेनु का स्वरूप बन किया। धेनु का स्वरूप कौन है, बोले ये अज्ञान और ये अविद्या का प्रतीक इसलिए धेनु का स्वरूप है, क्योंकि हमारे अंदर में भी एक गाधा बड़ा बैठा हुआ है। हम लोग कहते ना तू क्या गधे हो, बोलते ना तू क्या गधे, गधे मतलब ऊपर गाली देते हैं, इसलिए श्री भक्ति विनोद ठाकुर कहते हैं गर्धवेर मातानी करी परिश्रामा तो गर्धवेर मातानी करी परिश्रामा तो करी तार लागे ना घोचे लभ्रामा। कहते हैं गधे जैसे 3 बार परिश्रम करता है लेकिन उसको पीठ में चावल डाल कर ले जाते खाते क्या भूसा, उसी तरह हम भी संसार में गधे जैसे हैं। भैया किसके लिए कर रहे हो, दुनिया है किसका, किसका दुनिया है ये झूठा संसार है, क्यों गधे जैसे 3 बार परिश्रम करते हो। इसलिए भक्ति पंडित ठाकुर दूसरे भजन में कहते हैं सही गाधा हो संसार बोझा बहिनो आने का काल। इसलिए यहाँ पर भी कहते हैं भागवत में कहते हैं सुबीज बराव पुष्ट धरे सस्तु सपुरुष पशु, जिनको ये मानव शरीर मिला लेकिन बावजूद भी हरि भजन नहीं करते हैं, भगवत कथा नहीं सुनते, गधा सुअर और उनको ऊंट और उनको कुत्ता कुत्ता बोल करके शास्त्र में उसको गाली देता है जो भगवान की भजन नहीं करते। इसलिए गाधापन को कौन दूर करता है, श्री बलदेव प्रभु ही ये गाधापन को दूर करके जीव के हृदय में दिव्य आलोक दिव्य ज्ञान को श्री बलदेव प्रभु ही ये चीज को दूर करते हैं। इसलिए बलदेव प्रभु एक राक्षस द्विविध बंदर को उन्होंने बंद किया, ये रामावतार में ये राम का तो बड़ी सेवा किया लेकिन लक्ष्मण को बोलता कि क्या जानता कुछ नहीं, लेकिन फिर वही अपराध बढ़ते बढ़ते जब कृष्णावतार आए फिर जन्म दिया, फिर उन्होंने असत्संग से फिर उन्होंने बलदेव प्रभु जब जल विहार कर रहे थे फिर उन्होंने बड़े बड़े गद्दी गद्दी हरकत किया, बलदेव प्रभु सोचा क्षमा कर दे क्यों कृष्ण सेवा की बलदेव प्रभु, लेकिन जब चादा किया ना बलदेव पकड़े और खेचे और मारे उन्हें कुशल से मार कर तुम तसनस कर दिए। बोले मतलब क्या, बोले मतलब है जो व्यक्ति ये चीज को समझो तुई भी मतलब भगवान और भक्तों को जो दो जानते दो जानते हैं। बोले नहीं भक्त कौन है, गुरुदेव कौन है, बोले कृष्ण का अभिन्न प्रकाश है, इसलिए कृष्ण स्वयं अपना सेवा को शिक्षा देने के लिए कृष्ण कहते स्वयं श्री गुरुदेव रूप में हुए, इसलिए कहते ना संसार दावा नल लीन लोक त्राण कारुण्य घन घन स्वाम, कृष्ण की जो कृपा मूर्ति ही ये गुरुदेव रूप में प्रकट होते हैं, कृष्ण से अभिन्न है। इसलिए जैसे हम कृष्ण को सम्मान देते हैं वैसे ही जन देवे पराभक्ति जथा देवे तथा गुरु, उसी तरह गुरु जी को वैष्णव को भी बराबर सम्मान देनी चाहिए। इसलिए बलदेव प्रभु बहुत बहुत अच्छी अच्छी लीला की, श्री बलदेव प्रभु का चरण में आए इनकी कृपा से बल मिलता है, इनकी कृपा से ही जीव को ये धीरे धीरे ठाकुर जी के पास में ले जाते हैं। हम लोग बड़े अपराधी बड़े करोड़ों करोड़ों जन्म का पाप को हम लोग लेकर के आए, इसलिए बलदेव प्रभु कृपा करे कहते बलदेव प्रभु रूप में जो गुरु वैष्णव है ये अभिन्न रूप में अभी श्री बलदेव प्रभु रूप में हमारे ऊपर पहले गुरु वैष्णव की कृपा हुई, कृपा हो तो फिर बलदेव प्रभु, फिर बलदेव प्रभु जाकर के हमें कहीं कृष्ण सेवा तक ले जा सकते हैं। इसलिए सबको ऊपर बलदेव की कृपा हो आशीर्वाद हो वंशा कल कृपा सिंधु हरे कृष्ण।
नमस्ते तू हलग्राम नमस्ते मुसलायुध प्रलम्बारे नमस्तुभ्यं त्रहिमान कृष्ण पूर्वज कहाँ जा रही हो कहाँ जा कोथा जाते सब Hare Krishna, under guidance of Guru and Vaishnava, he became deceased from Dhamsi or Baladev. Baladev Prabhu, there is one kunda was there, Sankarsan Kunda. Baladev Prabhu appeared from there. You can in all Brajamandal four devas are there. We are Baladev, Mathura, Keshavdev, Vrindavan, Govinda Dev, and Govardhan Haridev. So we have taken darshan. So you know as before they have told so many nice things. And they are all going to preaching in higher western country, but they will not speak English for me. What can I do? So Baladev Prabhu, he was in his mother's Rohini's womb 14 months. So he became very strong. And they are name giving ceremony of Krishna and Baladev same time. Being in Braj, you can see Baladev Prabhu always white color. But here, dark black. Why? Krishna Jinta Nimesena Jasakantir Bilopita Baladev Prabhu Bande Krishna Varna Vigraham. Krishna, thinking about Krishna, observed so much, he lost his own complexion and Krishna's complexion he received here. And behind him there is Revati Vigra. The why Revati? No wedding ceremony, either Krishna or Baladev Prabhu. So Revati is waiting behind. When Dapar Daraka will come, he will go to Daraka then married there. So they kept him behind. In Baladev Prabhu and Krishna did so many pastimes. Krishna always using men, his whip and his flute, and Baladev Prabhu singer, main instrument. But Baladev Prabhu is like Krishna's chakra. So to remove our ignorance from our heart, after that he killed Dhenukasur, Pralambasur. Pralambasur is embodiment of hypocrisy. So only Gurudev can take out of hypocrite from our heart. So Baladev Prabhu killed this demon, Pralambasur. So in Braj he did so many pastimes with Krishna. After that, Baladev Prabhu came with Krishna to Mathura. In Mathura, the Janasandha, after Mathura, they went to Dwaraka. Dwaraka has so many pastimes. One incident I am telling, that Baladev Prabhu teach club fighting both Bhim and Duryodhan. Bhim is very powerful and Duryodhan knows so many tricks. So Baladev has so much love and affection for Duryodhan. One day, now Baladev Prabhu wants to back to Dwaraka. Then Duryodhan feed so many items. But Baladev Prabhu told his the eldest son. So due to his fear, no one make any objection. And what Krishna told, he informed Arjuna, you have to come in disguise of Tridharni Sannyasi and have to kidnap Subhadra. But listen, the reins of the horse you have to hold to Subhadra. You should not drive the chariot. That's enough. Arjun came.